कहाँ जा रहे हो? चिड़िया को दाना डालने। तो फिर वापस नीचे आ जाओ। क्यों? क्योंकि आपकी चिड़िया 7 दिन के लिए मायके गई हुई है। क्या मतलब चिड़िया मैके? मैं कुछ समझा नहीं। चिड़िया का मैसेज आया था तुम्हारे फोन पे और लास्ट में मिस यू भी कहा था। मुझसे सवेरा क्यों